हे गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे और आप सबके बर्ड्स भी एकदम हेल्दी होंगे। तो गाइस मैं आ चुका हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आपके लिए। तो देख सकते गाइस, मेरे हाथ में मक्का यानी ये भुट्टा हम ये प्रोवाइड करने वाले हमारे बर्ड्स को। और गाइस इसके क्या क्या फ़ायदे मैं आपको बोलता हूँ। इससे जो है ना बर्ड्स के जो अंडे रहते हैं वो एकदम अच्छे रहते हैं और जल्दी से जल्दी मतलब एकदम बच्चे के अंदर ताकत भी आती है गाइस। और ये बर्ड्स की एकदम ताकत की चीज़ भी है। तो गाइस अभी हम इसको खिलाने वाले हैं इन सभी बर्ड्स को। तो अभी तो मैं प्रोवाइड कर देता हूँ, अभी तो मेरे हाथ से खाएंगे नहीं, बाद में खा लेंगे। तो गाइस ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।